अब कुसुम भी उसकी मदद करने लगी। संदीप जी, आज तो 100 प्लेट बिक गई। ये बिरयानी नहीं, हमारी मजबूरी की मेहनत है। सही कहा जी आपने। अब बच्चे स्कूल जाने लगे। उनके घर भी अब चूल्हा जलने लगा। उन्हें लगा जैसे अब उनकी गाड़ी पटरी पर आने ही वाली है कि तभी एक दिन साइड पर सरकारी गाड़ी रुकी, जिसमें से एक अफसर उतरा। यहाँ क्या हो रहा है? साहब, काम बंद है तो पेट का इंतजाम किया है बस। हाँ साहब, आप भी एक बार इसकी बिरयानी चक्कर देखिए ना। फिर अफसर ने बिरयानी चखी। वाह, प्रदूषण से काम बंद हुआ पर इंसान की जुगाड़ से उम्मीद चालू है। वाह क्या स्वाद है रे। अब काम जब शुरू होगा तब शुरू होगा, तब तक ये बिरयानी मत बंद करना है। अब तो मैं भी आता रहूंगा खाने। ये सुनकर संदीप बड़ा खुश हुआ और अब उसका काम लगातार ऐसे ही चलने लगा। ऐसे ही 3 महीने बाद निर्माण कार्य फिर शुरू हुआ। मिक्सर दोबारा सीमेंट से भरने लगा, पर अब संदीप सिर्फ मजदूर नहीं था। अब क्या करोगे? बिरयानी बेचेंगे, वो भी अपने नए कंक्रीट मिक्सचर में जो मैंने ऑर्डर कर दिया है। इमारतें शहर को ऊंचा करती हैं, पर हालात इंसान को हुनर सिखाते हैं। आपने तो कमाल कर दिया। अब उनका काम काफी अच्छा चलने लगा। किसी ने सच ही कहा है कि गरीबी जब रास्ता रोकती है तो जुगाड़ रास्ता बनाता है। बिल्कुल संदीप की तरह, जो सीमेंट में दबा नहीं बल्कि कंक्रीट मिक्सर में अपनी किस्मत पका गया।